स्पाइडरमैन के घर पर पार्टी थी, लेकिन उस पार्टी में किसी ने बहुत सारा सामान चुरा लिया है। अब स्पाइडरमैन ने दिमाग लगाया है और उस चोर को पकड़ने के लिए ये कांटे लगाए हैं। जो भी चोर होगा उसे ये कांटे खत्म कर देंगे। तो देखते हैं चोर कौन है। अच्छा, तो चोरी भालू ने की है। अब भालू का खैर नहीं, लेकिन उसे दिखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। हम सभी फौजी दिन रात एक करके दुश्मनों से लड़कर अपनी जान को खतरे में डालकर तुम्हारी और इस देश की रक्षा करते हैं। बेटा, हम फौजियों के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और बेटा, जाते जाते कमेंट में जय हिंद लिखते जाना, ताकि हमारा हौसला बढ़े और हम आगे भी ऐसे ही तुम्हारी रक्षा करते रहें। तो अब इस भालू की खैरियत नहीं।